बॉलीवुड वालों ने बिगाड़ रखा है, हार्ट के अलग अलग उन्होंने अजीबोगरीब साउंड निकाल के रखे हैं, लेकिन मेडिकली अगर देखा जाए तो हार्ट का जो नॉर्मल साउंड होता है जिसको हम लब डब साउंड कहते हैं। तो देखो लब साउंड कब आता है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टार्ट होता है, यानी कि वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जब स्टार्ट होता है तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व जो है दैट इज बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व्स जब क्लोज होती है तो पहला साउंड आता है दैट इज लब। देन एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, मतलब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जब खत्म हो रहा है एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल जब स्टार्ट हो रहा है, तब तुम्हारी जो पल्मोनरी एरोटिक वॉल्व्स है, सेमिलुनर वॉल्व्स है, वो जब क्लोज होती है तो डब साउंड आता है। दोनों साउंड को हम एक इंस्ट्रूमेंट की मदद से जो है वो सुनते हैं। उस इंस्ट्रूमेंट का नाम जो है आप नीचे कमेंट करके बताना। एंड फॉर मोर सच वीडियोस डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू बायोकट्टा।